ये है गाइस नया आईफोन 15 प्रो नेचुरल टाइटेनियम। फोन के अलावा बॉक्स में टाइप सी टू टाइप सी ब्रेडेड केबल, कुछ पेपर वर्क, सिम इजेक्टर टूल और एक एप्पल स्टिकर देखने मिलेगा। इसका डिजाइन ऑलमोस्ट सिमिलर है लास्ट ईयर आईफोन 14 प्रो जैसा, लेकिन तीन चीजें डिफरेंट होने की वजह से इसका इनहैंड फील बहुत ही अच्छा है। इस साल एप्पल ने टाइटेनियम का फ्रेम यूज करने की वजह से इसका वेट भी कम हो चुका है और एजेस भी एवर सो स्लाइटली कर्व्ड है और बेजल्स को भी एप्पल ने पतला किया कंपेयर टू आईफोन 14 प्रो और इसके वजह से फॉर्म फैक्टर भी स्लाइटली एप्पल ने छोटा कर पाया और डिस्प्ले भी स्लाइटली कर्व्ड है। या टाइप सी का पोर्ट है जो कि यूएसबी 3.0 सपोर्ट करता है। नया एक्शन बटन भी है जिसे आप अपना हिसाब से कस्टमाइज भी कर पाएंगे।